तृतीय अध्याय में हमने सुना कि राजा उल्कामुख को श्री सत्यनारायण भगवान का व्रत करता देखकर वह साधु नामक वैश्य मन में व्रत का संकल्प करता है, परंतु मनोरथ पूर्ण होने पर वह व्रत पूजन करना भूल जाता है, जिसके कारण भगवान श्री सत्यदेव रुष्ट हो जाते हैं। तब वह साधु नामक वैश्य अत्यंत दुख पाता है। अब हम कथा के चतुर्थ अध्याय में प्रवेश करते हैं। बोलिए सत्यनारायण भगवान की जय। चली नावे गंगा की धारा, साधु वैश्य हरि नाम पुकारा। तुम्हारी कृपा से जान बची है, धन दौलत और नाव बची है। अब ऐसा ना कभी करूँगा, घर जाकर व्रत पूर्ण करूँगा। साधु चला विचार में खोया, सूरज अस्ताचल में सोया। सोचा प्रभु ने लेऊं परीक्षा, साधु से जा मांगी भिक्षा। देख दंडी साधु चकराया, भाग यहाँ क्यों मांगने आया। लता पत्र है नाव में मेरी, नियत ठीक नहीं लगती तेरी। देकर धक्का उसे भगाया, दंडी मन ही मन मुस्काया। सहे कष्ट तूने महा, फिर भी ना बुद्धि आई। तेरा कथन सब सत्य हो, वचन न झूठा जाए। कह कर दंडी चल दिए आगे, समझ न पाए वैश्य अभागी। आसन थोड़ी दूर लगाया, आंख मूंद कर ध्यान लगाया। साधु नित्य कर्म करके लौटा, साथ दमाद के नाव में बैठा। हल्की चलत नाव जब देखी, कैसी हुई आज अनहोनी। होश उड़ गए पल में ऐसे, भूख विदा हो ज्वर में जैसे। लता पत्र जब देखे उसने, सोचने लगा किया है किसने। बार बार हो मूर्छित गिरता, रक्षा करो भगवान ये कहता। साधु का दामाद यूं बोला, दंडी से मिथ्या क्यों बोला। शायद वही सत्यदेव है, लेन परीक्षा आए। चलो उन्हीं की शरण में, अब हमें वही बचाए। सुनकर वचन होश था आया,
मन में सेठ बहुत पछताया, गिरता पड़ता चला वहाँ पर। दंडी भगवन बैठे जहाँ पर, शरणागत को शरण में रखना, मैं अपराधी चरण में रखना। समझ न पाया मैं प्रभु तुमको, धन का मध्य हो गया था मुझको। ऐसो कौन भयो जग माही, प्रभुता पाए ताए मति नाही। यह सब तुम्हारी ही माया है, जीव इसी में भर माया है। हम सब तो हैं एक खिलौने, तुम्हारे आगे हम सब बोने। क्षमा करो मेरा अपराधी, हो प्रसन्न दो आशीर्वाद। विनती सुन प्रसन्न हुए सत्य देव भगवान। मन वांछित फल दे करके हो गए अंतर ध्यान। पहले जैसी नाव को पाकर भूला नहीं समय आकर। बार बार धन्यवाद दिया है, नगरी को फिर प्रस्थान किया है। साधु बोला सुनो कुंवर जी, शोभा कैसी रत्नपुरी की। जल्दी घर पर दूत को भेजो, हम आए संदेश ये कह दो। दूत चला पहुँचा नगरी में, पत्नी बैठी पूजा गृह में। सत्यनारायण का व्रत करती, बार बार पति याद है करती। बड़े भाव से दूत है बोला, स्वामी आए मुख था खोला। सुनी पति आने की बात, बिन पति देखे रहा न जाती। ए पुत्री पूजन करो, मैं पति मिलने जाऊं। करके स्वागत जल्दी, पति दामाद को लाऊं। छोड़ के पूजा चली सेवक संग, पुत्री देख के रह गई यूं दंग। क्या पति माँ केवल तेरा, संग पति भी आया मेरा। मैं भी चलूंगी संग तुम्हारी, भाग जाग गए आज हमारे। पूजन आकर हम कर लेंगे, काम सभी फिर हम कर लेंगे। छोड़ के पूजन दोनों चल दी, पति मिलन की उनको जल्दी। त्याग दिया प्रसाद प्रभु का, कर दिया था अपमान प्रभु का। रुष्ट हो गए सत्यनारायण, फिर माया दिखलाए भगवन। नौका जल में लुप्त हो गई, अभी यही थी कहाँ
कलावती नहीं देखा जब पति, टूटी सिर पे भारी विपत्ति। दुख इतना कि सहा न जाए, इस संकट से कौन बचाए। सभी देख हैरान थे, हुई ये कैसी बात। खुशी का सूरज उगते ही आ गई गम की रात। पुत्री बोली बात कहूंगी, पति की खड़ाऊं संग चलूंगी। पति बिना जीवन है सूना, अब जीवन में दुख है दूना। हाहाकार हुआ नगरी में, जो सुनता रह गया विस्मय में। हुई है क्या अनोखी बात, कैसे हो गई दिन में रात। तब एक स्वर आकाश से गूंजा, हे पुत्री छोड़ी है पूजा। घर जा पूरा व्रत तुम करना, ले प्रसाद चरणों सिर धरना। निश्चय तुम्हें पति मिल जाए, नारायण के वचन सुहाए। दौड़ी घरे प्रसाद जो पाया, तब उर में आनंद समाया। देख पति को नाव संग, मन में हर्ष अपार। गूंज उठी आकाश में, प्रभु की जय जयकार। चलो पिता है जल्दी घर को, सब मिल करेंगे हम पूजन को। यह है सत्य नारायण माया, जिसको प्राणी समझ न पाया। सबने मिलकर पूजन कीना, सत्य देव को दंडवत कीना। क्षमा करो अपराधी हमारे, हम सब आए शरण तुम्हारे। तुम हो दीन दयालु दाता, तुम हो सबके भाग्य विधाता। निस दिन सुमिरे बारंबार, तुम ही हो सबका आधार। प्रत्येक माह पूजन करवाता, घर ब्राह्मण भोजन करवाता। ऐसे ही सब उम्र गुजारी, अब आई चलने की बारी। अंत समय प्रभु कृपा है पाई, चढ़ विमान हरि नगर को जाई। जो करते हैं प्रभु का ध्यान, लेने आते उन्हें विमान। मन क्रम वचन शुद्ध भाव से, जो पूजे चित लाए। धर्म अर्थ काम मोक्ष भी, सहज उसे मिल जाए। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा।
श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। इति श्री स्कंद पुराणे रेवाखंडे संगीतमय श्री सत्यनारायण व्रत कथायां चतुर्थ अध्याय संपूर्णः। बोलिए सत्यदेव भगवान की जय।